एक्चुअली अभी मैं निशान के शोरूम में हूँ। आपके बंद कार फोर्ट सर्विसिंग दिल्ली पे। तो बहरहाल आज का जो वीडियो है, आज का वीडियो में दो जगह का मैं आपको टूर मतलब बेसिकली दिखाऊंगा। एक तो है केव, वो तकरीबन वो एक्चुअली चिरापुंजी है ना, वो उसी जगह पे है, लाइक इनसाइड द सेंटर इटसेल्फ। इतना जाना नहीं पड़ेगा आपको। और जो नाम है ना, वो आपको ये जो वीडियो है आप जब आगे देखोगे तो आपको पता ही चलेगा। एक तो चीज़ ये है, दूसरा है कि एक केव है, एक वाटरफॉल है, दोनों बहुत बढ़िया जगह है। एंड तो आज एक ट्रैवल पार्टनर भी हमारे साथ जुड़ रहा है, तो आप आगे देखना और पूरा देखना। आई एम श्योर यू गोना एंजॉय द वीडियो अंटिल द एंड बिकॉज ऑफ द वाटरफॉल। ठीक है, तो हेलो गुड मॉर्निंग। अभी तो 11 बज गया, 11:30 तो बज ही गया। आई वांटेड टू ट्राई केव हियर। तो यहाँ पे जो केव कल्चर है ना बहुत ज़्यादा है, तो मैंने सोचा कि जो केव है ना उसका एक छलान मार के देखते हैं। तो वेलकम टू माई केव। This is where I have come. I have a friend who has come from all the way from Calicut. मतलब फ्रेंड नहीं, कल मिला था, तो आज you know me. So we are exploring the cave together today. और ये जो केव है आप देखिए, आगे आगे देखिए, उसके बाद आप बताना। So anyway, yo guys, this is Shaan here. Welcome back to another vlog. जब आप ट्रैवल करते हैं ना, ट्रैवल करने के समय प्लीज़ मेक श्योर दैट यू मीट अ लॉट ऑफ पीपल। आई मीन नॉट मेक श्योर, यू विल मीट अ लॉट ऑफ पीपल। बी ओपन, डोंट बी जजमेंटल, टॉक टू देम। आप बात कीजिए, उसके बारे में थोड़ा जानिए, आप अपने बारे में थोड़ा बताइए। उसके बाद जो इक्वेशन बनता है ना बहुत अच्छा बनता है भाई, यू विल लव इट। तो मैं तो हमेशा यही कहता हूँ सबसे कि ट्रैवलिंग इज़ नॉट अबाउट प्लेसेस, इट्स अबाउट पीपल। तो मेरा भी यही ख्याल है एंड आई होप यू ऑल्सो फील द सेम वे। तो मैं अभी जा रहा हूँ केव। ये है, यहाँ पे थोड़ा सा मार्केट है, इसके बाद यहाँ पे टॉयलेट भी है, यूरिनल 5 रुपीज़ टॉयलेट यूज़ करने के लिए, वहाँ जाना है फिर। तो लेट्स सी, एंड शी इज़ गिविंग द मनी राइट नाउ। तो माई केव के अंदर हम लोग जा रहे हैं। ये है इनका जो टिकट काउंटर जो है, ये है, दिस इज़ द टिकट काउंटर। कितना है टिकट? 20 रुपया। टिकट तो मिल गया, 20 रुपये एक्स्ट्रा ले लिया उसने कैमरा की वजह से। एंड दैट इज़ द प्लेस वेयर यू कैन एक्चुअली टेक ऑल दी पिक्चर्स एंड एवरीथिंग। वहाँ पे आप जाके ना पिक्चर्स ले सकते हैं। कैसे हो? सही कैब है, बहुत सही है। अरे हाँ, अच्छा, हाँ ऐसे जाना पड़ेगा, हाँ बिल्कुल। थैंक यू यार। You are big boy. I am a big boy. चलो, you are supposed to take those steps. ऊपर तक जाना पड़ेगा शायद। कह रहा है कि हाइट की वजह से थोड़ा सा दिक्कत होगा, मुझे पता नहीं, लेट्स सी। वहाँ जाके एक्सप्लोर करके देखते हैं। ओके, ऊपर यहाँ पे हम लोग पहुँच गए। ये है केव। एक्चुअली दिस इज़ माई फर्स्ट एक्सपीरियंस इन केव। वाह, इट्स कूल। चलो, विल गो इनसाइड एंड फाइंड आउट व्हाट। ओह, थोड़ा सा स्लिपरी है, बट इट्स ओके, इट्स अ पार्ट ऑफ cave life, I guess.
Gotta be a little careful, bra. And plus, I'm wearing chappal. Nice. ये देखो, my God. You know कितना टाइम लगाया होगा ये सब बनाने में. My God. You know? Wow. Height is actually a curse like that. You know, when you come to places like this. Wow, that is a very small. Do you think I can come? Yes, you can. Yeah. Be careful. Are you okay? Whoa. My God. Man. Okay, you gotta give me some space. Wow. Finally. This is like the washroom in the hostel, you know. Like, I can't. Wow. I'm not sure whether you can see all these, but this is fun. आगे है आप नहीं जाए? हम नहीं जाएगा क्यों? ऐसे नहीं जाएगा हमारा जूता है ना. हाँ जी. थोड़ा वहाँ पर कमटी है ना. ईश्वर? हम भी यार चप्पल ही पहन के जा रहे हैं. ये देखो. हमारा जूता बहुत तकलीफ करता है. अच्छा. वहाँ से आया था हम लोग. वहाँ जाना है. यार हाइट इज एक्चुअली ए प्रॉब्लम यार. बहुत नीचे झुक के जाना पड़ता है. बट इट्स गुड, इट्स फन. वाह. नीचे पानी भी दिख रहा है आपको. नाइस. इतना छोटा जगह और बिग बॉय कैसे जाओगे यार. बट लेट्स सी. वो हम लोग वहाँ से आ गए. ये देखो यहाँ पे थोड़ा सा खुली हवा ले सकते हैं आप लोग. स्कूल. अभी वहाँ से जाना है. हम लोग finally we have reached the end of the cave and this is the exit and that's where we are supposed to come. और यहाँ पे फोटो वोटो चल रहा है. बहुत सही चल रहा है यार. I loved it. Beautiful. तो हम लोगों का जो जर्नी था यहाँ पे ख़त्म होता है. देखो, थैंक यू, प्लीज़ कम अगेन. हम लोग एक वाटरफॉल्स की तरफ जा रहा है. ये देखो इतना ख़राब है भाई. नीचे तक जाना है. I don't know if you can hear the noise. It's beautiful. Water splashing. It's actually relieves a lot of stresses, man. Chalo, it's actually dangerous. I don't want to take my camera out now. So once I finish climbing down, I'll turn on the camera. Ciao. Whoa, this is actually very dangerous. You gotta be careful. But डर के आगे क्या है भाई? जीत है. चलो. Gotta reach there, I guess. Finally, आधे घंटे का ट्रैकिंग के बाद हम लोग पहुंच ही गए अपना वाटरफॉल. बाय गॉड, क्या सुंदर है. I am actually in love. ऐसे एक वाटरफॉल हम परसों गए थे, उससे भी ज़्यादा सुंदर है ये. ये देखो स्टेप की तरह ये आता है. It's actually very beautiful. कैमरा की लेंस के थ्रू है ना, I don't think you can actually understand it, but otherwise it's actually very beautiful. You can see it comes from there, goes through like, you know, down there. बहुत सारे जन है वहाँ पे. बंदा पुछाने वाटरफॉल का कुछ बोर्ड का कुछ काम कर रहा है. You can actually go inside the water also. It's actually beautiful.
हम लोग है ना ऊपर जाने की कोशिश करते हैं। चलो देखते हैं वहाँ पे क्या होता है। यहाँ से ऐसे जाना पड़ेगा, फिर वहाँ पे आपको है ना जितना भी डिटेल्स है इस फॉल्स के बारे में मैं आपको दे दूँगा। वैसे आधे घंटे का ट्रैकिंग है नीचे और आधे घंटे का ऊपर। ट्रैकिंग जो होता है ना वो इतना मतलब सेफ नहीं है, बट अगेन पीपल आर गोइंग, सो जज योरसेल्फ। ये देखो भाई, ये लोग स्विमिंग करने की कोशिश में है। एंड देन वहाँ से नीचे तक है एक और लेवल है जो आपने अभी तक देख चुका होगा। तो मैन आई एक्चुअली सैट डाउन हियर फॉर अ व्हाइल, इट्स सो ब्यूटीफुल। वो जो स्प्लैश आके हमारे मुंह पे लग रहा था यार, इतना अच्छा महसूस है ना, बहुत दिनों के बाद हो रहा है। कल भी हुआ था, परसों भी हुआ था। मतलब मेघालय या फिर नॉर्थ ईस्ट जो है ना भाई, यू हैव टू कम हियर। लोग कहते थे पहले कि मतलब व्हेन आई स्टार्टेड दिस ट्रिप एवरीबॉडी वाज टेलिंग मी दैट डोंट गो नाउ बिकॉज इट इज़ रेनी सीजन, बट लुक एट दिस, देयर इज नो रेन। इवन इफ देयर इज रेन आई विल बी एंजॉयिंग। सो I'm so glad that I took this trip, and I'm so glad that I had a plan to come here. We thought, I thought कि we won't come here, but then I realized, okay, चलो यार चलते हैं, फिर देखते हैं, अगर नहीं हो पाया फिर कभी नहीं होगा। तो I'm so happy. तो I hope मुझे शायद लग रहा है कि केव और ये जो वीडियो है ना वाटरफॉल का, दोनों साथ में करेंगे। मुझे स्विमिंग करने का था, बट they said swimming is prohibited, तो मैं नहीं कर रहा हूँ। स्लीपर है, बहुत सारे स्लीपर है यहाँ पे। तो एनीवे, इफ़ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज़ शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट। आप लोग थोड़ा सा प्यार दे दीजिए। उसके बगैर अपना ये जो ट्रिप है ना वो कंटिन्यू नहीं कर पाऊँगा, मतलब वो मोटिवेशन नहीं रहेगा। तो चलो, टुमारो विल सी अगेन विद अनदर वीडियो। अंटिल देन, ciao.